दोस्तों आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इंस्टेंट वाटर हीटर। ये लगभग 15 सेकंड्स में पानी को गर्म कर देता है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कैसे काम करता है, कैसे इसको लगाया जाता है। ये हीटर है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका पाइप है, स्टील का पाइप है, बहुत अच्छी क्वालिटी इसकी दी हुई है। सबसे पहले इसकी फिटिंग कर लेते हैं। बहुत ही आसानी से ये यहाँ से